अस्सलाम वालेकुम जी। व्यूअर्स, आइए चलते हैं आपके लिए मौसम की ताज़ा सूरत-ए-हाल लेकर आए हैं। इस वक़्त मुल्क भर में जो है खुश्क सर्दी पड़ रही है, मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ जो हैं वो फैली हुई हैं और स्मॉग का भी साथ में मसला है। आपके लिए खुशखबरी लेकर आए हैं कि आइंदा 24 से 48 घंटों के दरमियान जो है मगरिबी हवाओं का एक सिलसिला यानी बारिशी स्पेल जो है मुल्क में दाखिल होने जा रहा है। तो हम देखेंगे ये कि वो किन इलाकों के अंदर जो है उसके चांसेस हैं ज़्यादा बारिश बरसाने के। तो आपको बता दें कि अफ़गानिस्तान की तरफ से जो सिलसिला बारिश का दाखिल होने जा रहा है, उसके साथ बलूचिस्तान के अक्सर इलाके जो हैं वो मुतासर होंगे। यानी उसमें कोयटा है, पशीन है, किला सैफुल्ला है, ज़ोब है, शिरानी है, मुस्तकील, बारखान, ज़ियारत, लोरलाई, ग्वादर, खिच, पंजगूर, आवारान, कल्लाद, खज़ार, लसबेला वगैरह के जो इलाके हैं, ये जुमा, हफ्ता और इतवार वाले दिन यानी कि 3 दिन जो है यहाँ पर जो है वो बारिश के इम्कानात रहेंगे। इसके साथ-साथ ये सिलसिला जो होगा, ये आगे बढ़ता हुआ जो है, ये हफ्ते वाला दिन भी जो है ये शिमला कजाद के साथ-साथ जो है कुछ पंजाब के जो वस्ती इलाके हैं या जनूबी इलाके हैं, वहाँ भी बारिश बरसाने का बायस बन सकता है। डेरा इस्माइल खान है, मियांवाली है, लिया है, डेरा गाज़ी खान है। जनूबी पंजाब के इलाके भी इससे मुतासर हो सकते हैं और उसके साथ-साथ सुबह सिंध के इलाके जो हैं, सक्खर है, कराची वगैरह है, वहाँ पर भी जो है बारिश के इम्कानात वहाँ पर बन सकते हैं। तो जुम्मा, हफ्ता और इतवार वाले दिन तक ये सिलसिला जो होगा, ये आगे बढ़ता रहेगा। तो वो फिर से है वो ख़ास तौर पर जो है बलूचिस्तान के इलाके और शिमाल अक़ाजात, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान के इलाके जो हैं, इस्लामाबाद वगैरह, पेशावर के इलाके जो हैं, केपी के इलाके जो हैं मुतासर होंगे। उसके बाद बता दें आपको कि सोमवार वाले दिन जो है ये सिलसिला जो होगा यानी कि ये नवंबर का तो आखिरी बारिशी स्पेल होगा और दिसंबर में जब दाखिल होगा यानी दिसंबर के आगाज़ के साथ ही जो है ये जो शिमला का जात है वहाँ पर गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात होंगे, पहाड़ों पर बर्फ़बारी होगी, तो जिससे जो है सर्द हवाएँ जो है मुल्क भर में फैलेगी और सर्दी की में इज़ाफ़ा होगा। तो सोमवार वाले दिन जो है वस्ती पंजाब और जनूबी पंजाब कुछ शहर जैसे सरगोदा, फैसलाबाद, मुल्तान, लिया बकर वगैरह के इलाके जो हैं यहाँ पर भी बारिश के इम्कानात बन सकते हैं, गुजरांवाला, लाहौर वगैरह में। तो इस तरह ये सिलसिला जो होगा, ये मुल्कगीर बन सकता है। तो इस तरह से आपको बताया गया है कि आइंदा 72 घंटों के दरमियान जो है यानी कि नवंबर के आखिरी दिन जो हैं और दिसंबर के शुरू के दिन जो हैं, ये बारिशी स्पेल जो है बलूचिस्तान, शिमाला कजाद व जनूबी पंजाब और सुबह सिंध के कुछ इलाकों को और पश्चिमी पंजाब के इलाकों को जो है वो मुतासर करने जा रहा है। तो है जो काश्तकार अपनी फार्मिंग कर रहे हैं, जो अभी कुछ क्रॉप जो है वो ग्रो कर रहे हैं, कल्टीवेशन कर रहे हैं, तो उसी उनकी से गुज़ारिश है कि वो भी मुकम्मल करें। जो हार्वेस्टिंग कर रहे हैं वो भी अपनी हार्वेस्टिंग जो है वो मुकम्मल करें।